खम्मा गणिसा। मैं सुमन कंवर आप सबको मेरी टेस्टी रेसिपी बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे उड़द दाल की बड़ी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम बनाएंगे उड़द दाल की बड़ी। तो मैंने 2 कटोरी दाल ली है। दाल को अच्छी तरह से हमने भिगो लिया है 2-3 घंटे के लिए, और ये अच्छी तरह से भीग गई है। उसका सारा पानी हमने निकाल लिया है। और 2 चम्मच हमने सूजी ली है। आप चाहो तो चावल का आटा भी ले सकते हो। और 2-4 मिर्च जो हम इसके साथ पीसेंगे, और अदरक के टुकड़े भी लिए हैं हमने 4-5, और बारीक 1 प्याज कटा हुआ, और थोड़ा धनिया कटा हुआ, और स्वाद के अनुसार नमक लेंगे, और आधी चम्मच से कम थोड़ा बेकिंग पाउडर है, और आधी चम्मच हम लाल मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। और ये हमने दाल को अच्छी तरह से पीस लिया है, और हरी मिर्च और अदरक इसके साथ ही पीस लिया है। अब हम ये 2 चम्मच सूजी डाल देंगे अंदर ही, और अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये अच्छी तरह से सूजी को अच्छी तरह से मिलाएंगे। ज्यादा पानी नहीं डाला है। अब हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, और ये बेकिंग पाउडर डालेंगे थोड़ा, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, और प्याज और धनिया। और अब हम अच्छी तरह से पूरा मसाला मिला लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमने कढ़ाई पर तेल चढ़ा लिया है और गर्म भी हो गया है, और हम पानी लेंगे। पानी थोड़ा सा हथेली पे लगा के, और इस तरह से जितना बड़ा छोटा उसके हिसाब से इसको छेद करेंगे, और इस तरह से फिर हम थोड़ा सा हल्का सा और हाथ पर पानी लेंगे, इस तरह से बनाएंगे। बहुत आसान है। इस तरह से और अच्छी तरह से हमने पेस्ट को अच्छी तरह से मिलाया है, तो सारी मिक्स करके सारी चीज इस तरह से। वैसे तो ये बड़े साउथ में ज्यादा फेमस है, लेकिन बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। इस तरह से इस तरह से अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, फोल्ड कर करके। अब हमारे बड़े पक गए हैं, और हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये इस तरह से हमने सारे बड़े बना के तैयार करके रखे हैं। चाहो तो सॉस या हरी चटनी या फिर सांभर के साथ आप खा सकते हो।